हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल एसके बाइक इन्फॉर्मेशन में। तो दोस्तों आज हमारे पास में यामाहा FZ फेज़र आई है, जिसका हम शॉकर रिपेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों फुल डिटेल में बताऊंगा कि किस तरीके से इसका शॉकर रिपेयर होता है। देखो दोस्तों, इस तरीके से ये लीकेज। तो दोस्तों वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला दोस्तों हम इसका जो है फ्रंट एक्सल निकाल करके इसका जो है पहिए को खोल देंगे। उसके बाद में दोस्तों हम इसकी जो है मडगार्ड और शॉकर के जो ऊपर टी के बोल्ट होते हैं 17 नंबर के, वो हम खोल देंगे। ये देखिए दोस्तों, हम इसे अच्छी तरीके से खोल देंगे, शॉकर को बाहर निकाल देंगे। इसका एक ही शॉकर लीक है, तो दोस्तों हम इसे ही रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों हम इसका जो ऊपर का टॉप का 22 नंबर का नट होता है, उसे भी हम खोल करके इसमें से स्प्रिंग वगैरह, इसका ऑयल निकाल करके बाहर पूरा फिल करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम ये स्प्रिंग भी निकाल दिया है। अब दोस्तों इसमें रॉड डाल करके इसका जो 8 नंबर का एल्की का नट होता है उसे हम खोलेंगे, एल्की के बोल्ट को खोलेंगे। तो ये दोस्तों चलिए खोलते हैं। खोल दिया हमने इसका एल्की का बोल्ट। अब हम इस रॉड को बाहर निकाल करके दोस्तों ये देखिए, इसका ये पंप होता है दोस्तों, शॉकर में जो पंपिंग का काम करता है वो ये होता है दोस्तों। तो अब इसकी हम सील और लॉक को भी खोल देंगे। अब हम सील को बाहर निकाल देते हैं दोस्तों। देखिए मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके की सील होती है। देखो ये दोस्तों, इस तरीके की इसकी सील होती है। अब दोस्तों इसके बुश भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, इस तरीके के ये बुश होते हैं दोस्तों। तो फटाफट से अब इसका सामान धो लेते हैं दोस्तों। सारा शॉकर रॉड स्प्रिंग वगैरह सब सारा सामान इसका हम अच्छे तरीके से साफ़ करेंगे। ये देखिए दोस्तों, बढ़िया तरीके से पेट्रोल के साथ में इसका जो है सामान साफ़ करना पड़ता है। तो देखिए दोस्तों, हमने साफ़ कर दिया है शॉकर रॉड बॉटम सब सारी चीज़ें साफ़ कर दी है। तो दोस्तों ये जो है शॉकर सील और शॉकर ऑयल हम इसमें डालने वाले हैं। ये सील है दोस्तों और ये वाइट रंग का शॉकर ऑयल है। तो दोस्तों चलिए शॉकर को दोबारा से फिट कर देते हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहला पंप लगाएंगे, पंप के ऊपर का स्प्रिंग, और उसके बाद में ये रॉड लगा करके बॉटम को फिट कर देंगे दोस्तों। शॉकर के जो बुश होते हैं दोस्तों, वो इन गाड़ियों में बाद में लगाने पड़ते हैं दोस्तों, पहले आप नहीं लगा सकते हो शॉकर सील। और तो दोस्तों हम इसके 8 नंबर के बोल्ट को भी टाइट कर देंगे। और जो ये बुश है दोस्तों, अब हम इस बुश को फंसाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों जल्दी मैं बताऊंगा कि बुश को किस तरीके से फंसाया जाता है। तो दोस्तों चलिए फंसाते हैं। बुश के ऊपर वॉशर लगाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, जिसके ऊपर आती है। तो देखिए दोस्तों, हमने ये बुश फिट कर दिया है। इस तरीके से फिट होना चाहिए ताकि आपकी सील इसके ऊपर अच्छे तरीके से बैठ पाए। तो दोस्तों चलिए अब शॉकर सील को भी फिट कर देते हैं दोस्तों। इसमें हम एक्स्ट्रा स्प्रिंग लगाएंगे, जो पुरानी सील से निकला हुआ स्प्रिंग है दोस्तों, हम उसे ही फिट करेंगे, क्योंकि इससे ऐसा होता है कि हल्की फुल्की प्रॉब्लम को मैनेज कर लेती है ये। तो दोस्तों हम इसे सील को फिट करना शुरू कर देते हैं दोस्तों। हम पुरानी सील के साथ इसे बिठाएंगे। तो पुरानी सील को निकाल लेते हैं और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से सील फिट होती है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये हमने सील फिट कर दी है। चलिए दोस्तों, अब इसका सील के ऊपर का लॉक जो है हम फिट करने वाले हैं। तो दोस्तों आप एक बार चेक कर लीजिएगा, इस तरह की साउंड आनी चाहिए। देखिए दोस्तों, अब दोस्तों हम इसमें शॉकर ऑयल पूरा डालना पड़ेगा। गैब्रियल का शॉकर ऑयल है। तो दोस्तों अब चलिए, अब हम इसका जो स्प्रिंग है हम उसे भी फिट कर देंगे, वॉशर वगैरह लगा करके, ऊपर से फिर नट लगा करके इसे प्रॉपरली फिट कर लेंगे दोस्तों। ये हमने इसे नट लगा करके फिट कर दिया है। अब हम इसे चेक करेंगे दोस्तों दबा के कि शॉकर जो है ज़्यादा दबना नहीं चाहिए दोस्तों। अगर ज़्यादा दब रहा है तो आपको एक्स्ट्रा ऑयल डालने की ज़रूरत है दोस्तों। अब हम इसकी फिटिंग करना शुरू कर देंगे, वापस दोबारा से फिट कर देंगे इसे। तो ये हमने फिट कर दिया। एक्सल डाल के ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों, नीचे मेन एक्सल लगा करके। तो अब हम इसका 17 नंबर का बोल्ट जो है टाइट करने वाले हैं। 10 नंबर का बोल्ट हैंडल टी का भी हम टाइट करने वाले हैं दोस्तों। अब हम इसका 22 नंबर का भी बोल्ट अच्छे तरीके से टाइट कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, अब हमने इसमें मडगार्ड लगाना भी शुरू कर दिया है दोस्तों। तो ये देखिए, अब हम इसका टायर फिट कर देते हैं दोस्तों। तो ये थी दोस्तों यामाहा फेज़र, जिसका हमने शॉकर रिपेयर किया। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं।
तो दोस्तों मेरी ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।